my channel. My name is Divya Gupta and for today's video I'm going to be sharing with you guys some last minute Diwali outfit ideas jo maine create kiye mere aur mere mom ke wardrobe se kuch pieces nikal ke kisi ka dupatta kisi ka palazzo jewelry aise mix match karke maine outfits create kare hain and initially you know I was not planning to make a video like this but then I thought mere jaise bahut sare log honge abhi jinka outfit abhi tak set nahi hua ho and maybe you can get some ideas by watching this video so if that is something that interests you then please keep on watching this video also if you are new to my channel don't forget to subscribe and hit the bell icon button so that you get notified every single time I upload a new video and if you're interested to know what I'm going to be wearing for Diwali like on 14th then you can follow me on my Instagram I'll be posting all the pictures and all the chhuchuri details on my Instagram without further ado let's jump into the video so the very first outfit that I have for you guys is yellow colored kurti that I have isme aage design bana hai chhota thoda sa kaam kara hai and similarly back pe bhi waisa design bana hai and ye niche se full transparent hai and sleeves pe bhi aisa diya hai and isme na yahan pe jo cut diya hai wo mujhe bahut hi stylish aur acha laga this will be a nice outfit for diwali and iske sath aata hai ye similar color ka palazzo so ye wala set meri mom ne pick up kara tha from jaipur I don't know the store name or something but I'll try and ask her and I will you know mention the name in the description box below and you can check them out and agar aap logo ke paas bhi koi kurta set ho to aap log kya kar sakte ho wo kurta set utha sakte ho aur us kurta set ke sath koi heavy jewelry carry kar sakte ho jaisa ki aap dekh sakte ho maine yahi same kurta set pehna hai aur iske sath maine juttis pehni hai and ek necklace pehna hai to usse pura look enhance ho jata hai and agar aap chaho to you know aap hair styles bhi alag alag try kar sakte ho jaise if you guys notice maine abhi tak I don't think ek bhi video mein mere hair aise pure bun bana ke rakhe hain but for today's video I thought thoda sa different hona चाहिए सिंस इट्स दिवाली आउटफिट वीडियोस सो आई हैव यू नो जस्ट मेड अ रफ बन एंड इयररिंग्स पहने हैं सो यू नो ऐसे थोड़ा लुक चेंज हो जाता है ओवरऑल आपका सो माय नेक्स्ट आउटफिट मैंने क्या करा है बेसिक व्हाइट कलर का क्रॉप टॉप लिया है दिस इज फ्रॉम ज़ारा बाय द वे आई गॉट इट ऑन सेल फॉर अराउंड 590 रुपीज़ और समथिंग एंड आप लोग ने ऑलरेडी मुझे टॉप पहनते हुए देखा होगा वीडियोज़ में एंड उसके अलावा आई वो दिस टॉप लाइक गज़िलियन टाइम्स तो इसके साथ मैंने ये व्हाइट कलर का प्लाजो कैरी किया है इसमें ऊपर पूरा प्लेन है बट लुक एट दिस नीचे ऐसा गोल्डन कलर का डिज़ाइन बना है विच इज़ वेरी नाइस और इसमें आगे भी जैसे डिज़ाइन दिया है सिमिलरली पीछे भी सेम डिज़ाइन दिया है दिस प्लाजो आई पिक्ड इट अप फ्रॉम एन एग्जीबिशन अबाउट एन ईयर अगो सबसे पहले तो आई लव व्हाइट एंड व्हाइट का कॉम्बिनेशन एंड इसके ऊपर मैंने एक गोल्डन कलर का जैकेट कैरी किया है लुक एट दिस पूरा मिरर वर्क का काम करा है इस पर सो दिस इज़ वॉट द एंटायर जैकेट लुक्स लाइक एंड ये वाला पीस एक्चुअली किसी और के साथ आया था और मैंने अपनी सिस्टर के मैरिज के कोई फंक्शन के लिए आई गेस बाय किया था एंड दिस वॉज लाइक 4 ईयर्स बैक एटलीस्ट 4 ईयर्स बैक तो मैंने इसको लिया था मैंने इसको इतने अलग अलग वे से कैरी किया है ना तो दिस टाइम आई थॉट आई एम गोना वेयर दीज पीसेस टुगेदर एंड सी हाउ आई कैन यू नो क्रिएट अ लुक तो बहुत ही अच्छा लगा मुझे ये वाला लुक बिकॉज ओवरऑल आप देखें तो व्हाइट कलर का क्रॉप टॉप व्हाइट कलर का प्लाजो एकदम सटल हो गया एंड देन यू कैरिंग दिस गोल्डन कलर का ब्लिंग वाला जैकेट विच वॉज लुकिंग रियली नाइस एंड अब इसमें एक प्रॉब्लम था वो क्या था कि अगर आप देखो पास से तो जो प्लाजो का ये है क्या बोलते हैं उसको वेस्ट बैंड तो ये जो है ना प्लाजो का वो अच्छा नहीं लग रहा था बिकॉज यू सी दिस ऑल ये सब विजिबल था विच वॉज लुकिंग नॉट एट ऑल नाइस सो आई थॉट आई नीड टू हाइड दिस सो उसके लिए एक बेल्ट मेरे पास था ट्रेडिशनल बेल्ट था उस पर थोड़े यू नो काम करा था सो आई एडेड दैट बेल्ट ऑन टॉप ऑफ दिस एंड इट वॉज लुकिंग रियली नाइस मुझे बहुत अच्छा लगा ये वाला आउटफिट पर्सनली दिस वॉज एकदम इंडो वेस्टर्न सो यू नो यू कैन डेफिनेटली वेयर दिस ऑन दिवाली या फिर आप यू नो अगर कोई शादी आ रही है आपके घर पर तभी भी आप ऐसे आउटफिट को छोटे मोटे फंक्शंस में डेफिनेटली कैरी कर सकते हैं मुझे पर्सनली ऐसे इंडो वेस्टर्न आउटफिट्स बहुत ज़्यादा पसंद है एंड व्हाइट ऑन व्हाइट इज़ अ कॉम्बिनेशन विच आई पर्सनली रियली लाइक सो यू नो अगर आपके पास कोई बेसिक पतली कलर की मोटे थिक कपड़े की बेल्ट हो तो आप उस पर यू नो कुछ मिरर वर्क ऐड करा सकते हैं थोड़ा डिज़ाइन और थोड़ा वो सब स्टिच कर सकते हैं खुद से अगर आपको आता हो देन वेल एंड गुड अदरवाइज आपके कोई टेलर को जाके आप यू नो बोल सकते हो दिस इज़ लाइक 2 घंटे में आपको कोई भी करके दे देगा सो यू कैन डेफिनेटली यू नो मेक अ ट्रेडिशनल बेल्ट एंड यू नो आप उसको अलग अलग आउटफिट्स पे यूज़ कर सकते हैं एंड फाइनली टू कम्प्लीट द लुक मैंने गोल्डन कलर के जुत्तीस कैरी किए हैं एंड इसमें आप देखेंगे तो आउटफिट में यू नो जैकेट में ऐसा मिरर वर्क का काम करा है सो जो मेरी जुत्ती थे उसमें भी इफ यू कैन सी इसमें भी थोड़ा सा यू नो मिरर वर्क जैसा ही काम करा है सो ओवरऑल इट वॉज अ वेरी कम्प्लीट आउटफिट सो मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट आउटफिट सो फॉर द नेक्स्ट आउटफिट आई हैव दिस वेरी गॉर्जियस एंड लवली कुर्ती दिस इज़ वॉट द कुर्ती लुक्स लाइक
दिस कुर्ती वॉज गिफ्टेड टू मी बाय माई सिस्टर, इसके नीचे ऐसा कट दिया है. सो दिस कुर्ती आई वोर लास्ट ईयर दिवाली के दिन सुबह एंड इट वॉज लुकिंग रियली नाइस. तो इसके साथ मैंने एक व्हाइट कलर का प्लाजो लिया जिसमें ऐसा घेरा अच्छा वाला है एंड इसके साथ मैंने ये ग्रीन कलर का बैग कैरी किया विच वॉज वेरी नाइस. एंड इफ यू गाइस कैन सी इसमें से ग्रीन कलर का टच दिया है. आई विल कम क्लोजर सी एंड जस्ट टू मैच विद दिस आई कैरीड दिस बैग विद द एंटायर आउटफिट जस्ट टू कम्प्लीट इट. एंड यू नो सिंपल है बट यू नो एक्सरसाइज करके हम उसका लुक थोड़ा अच्छा कर सकते हैं जैसे मैंने आप लोगों को बोला. सो आई कैरीड दिस बैग विद द एंटायर आउटफिट. सो बहुत ही अच्छा लग रहा था मुझे ये. एंड यू नो दिवाली के दिन अगर आपको नीचे भी जाना है, कुछ सामान लेने जाना है, फ्लावर्स लेने जाना है, डेकोरेटिव आइटम्स लेना है, कुछ भी लेना हो तो आप ऐसे जाओगे तो अच्छा भी लगेगा बट ऐसा भी नहीं लगेगा कि यू नो बहुत ज़्यादा हैवी है बट कुछ बहुत ज़्यादा लाइट भी नहीं लगेगा. एंड या दैट्स व्हाट द एंटायर आउटफिट लुक्स लाइक. इसके साथ भी आई एम कैरिंग द सेम फुटवेयर जो मैंने अपने गोल्डन वाले जैकेट वाले आउटफिट के साथ कैरी करी थी. एकदम इंडियन आउटफिट तो मेरे दिमाग में बांधनी डेफिनेटली आता है एंड दिस टाइम ऑल्सो आई वॉन्टेड टू क्रिएट एटलीस्ट एक आउटफिट बांधनी को लेकर. सो आई फाउंड दिस कुर्ती विच इज माई मॉम्स कुर्ती. ये बांधनी की कुर्ती है. इट हैज बेल स्लीव्स और बाय द वे इसमें यहाँ पे साइड पे हैंगिंग्स दी है विच आई रियली लाइक ऑन बोथ द साइड्स एंड पीछे से सिंपल दिया है. सो दैट्स व्हाट द कुर्ती लुक्स लाइक. अ वेरी नाइस प्रिटी पिंक कलर की कुर्ती. लुक एट द वर्क, इट इज लुकिंग सो नाइस. एंड इसके साथ मैच करने के लिए आई एम वेयरिंग अगेन द सेम व्हाइट प्लाजो जो मैंने पहले पहना था बिकॉज इसमें व्हाइट कलर का काम करा है. सो टू मैच विद दैट आई थॉट आई वेयर व्हाइट कलर का प्लाजो एंड इस कुर्ते और प्लाजो के साथ मैंने छोटे से इयररिंग्स पहने हैं. देन आई हैव कैरीड दिस बांधनी का दुपट्टा एंड आई एम रियली हैप्पी विद द एंटायर आउटफिट. ओके बाय द वे आज की वीडियो में इफ यू गाइस हैव नोटिस्ड आई हैव यूज्ड दिस वेरी ब्यूटीफुल टी लाइट मंडाला होल्डर्स. बेसिकली दीज आर हैंड पेंटेड बाय माय नेबर, हर नेम इज आरती. सो देयर इज एन इंस्टाग्राम पेज ऑल्सो विच शी रन्स बाय द नेम ऑफ रंगत. आई विल मेंशन द लिंक टू ऑल ऑफ दोज इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिलो. यू कैन चेक देम आउट. दीज आर वेरी नाइस डेकोरेटिव पीसेस which you can use to amplify your living space, your room space or anywhere if you just want to light up your and so you can contact her if you would like to place an order. And now moving forward with the next outfit. For the next outfit मैंने एक golden color का gown था मेरे पास which is like एकदम simple है. यहाँ पे पूरा ऐसा net दिया है, nothing fancy. ऊपर ये दिया है एंड इसके साथ बेसिकली ये जैकेट आया था बट देन मुझे इतना ज़्यादा हैवी नहीं जाना था. सो व्हाट आई डिसाइडेड टू सेपरेट दीज पीसेस एंड इसके साथ मैंने बिकॉज ये एंटायर गोल्डन कलर का पीस है इसके साथ मैंने एक व्हाइट कलर का दुपट्टा कैरी किया जिसमें गोल्डन कलर का बॉर्डर दिया है. ये आउटफिट मुझे बहुत ही पर्सनली अच्छा लगा. एक अनारकली सूट जैसा यू नो क्रिएट करने की मैंने कोशिश करी है इसमें लुक. ये ओवरऑल आउटफिट बहुत प्लेन था. मैंने नेक में एक चोकर ऐड करा एंड अगर आपको कोई आउटफिट बहुत ज़्यादा प्लेन लग रहा है तो आप इयररिंग्स और नेकलेस दोनों भी पहन सकते हैं बट मुझे पर्सनली सिर्फ चोकर ही कैरी करना था. एंड फॉर दिस आउटफिट आई एम वेयरिंग ये वाला आउटफिट मैंने लास्ट ईयर पिकअप करा था एंड आई वोर दिस लास्ट ईयर ऑन दिवाली बट लास्ट ईयर मैंने इसके साथ जो येलो कलर का प्लाजो आया था वो कैरी किया था एंड दिस टाइम आई कैरीड इट विद द व्हाइट प्लाजो. आई नो ये व्हाइट प्लाजो कुछ ज़्यादा ही मैंने इस वीडियो में पहना है बट व्हाट एम आई सपोज टू डू. व्हाइट प्लाजो रियली क्रिएट्स अ गुड लुक. सो अगर आप लोगों के पास अच्छा व्हाइट प्लाजो नहीं हो देन आई वुड हाईली रिकमेंड टू इन्वेस्ट इन घेरा वाला व्हाइट प्लाजो जो आप अलग अलग वे से कैरी कर सकोगे. सो गाइज दैट्स अबाउट इट फॉर माई टुडेज वीडियो. आई रियली होप यू लाइक दिस वीडियो. इफ यू डू प्लीज डू नॉट फॉरगेट टू गिव इट अ बिग थम्स अप एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड आई सी यू नेक्स्ट टाइम. बाय.